Shark Rocket Ultra Light ईमानदार वैक्यूम क्लीनर अपराइट और हैंडहेल्ड। शार्क एक प्रतिष्ठित वैक्यूम क्लीनर ब्रांड है। एक सबसे बड़ा फायदा हमें यह मिला है कि उन्होंने वादा किया है कि यह सक्शन या पावर कभी नहीं खोएगा। अधिकांश वैक्यूम के साथ हीटिंग एक बड़ी समस्या है, क्योंकि वैक्यूम क्लीनर वास्तव में जल्दी से गर्म हो जाता है और जब तक वे शांत नहीं हो जाते तब तक वो काम करना बंद कर देते हैं। उनमें से ज़्यादातर के लिए वे लगभग 5 मिनट के लिए काम करते हैं, फिर ओवरहीटिंग इसके शटडाउन की ओर जाता है जब तक कि इसे ठंडा होने में वक्त लग जाता है। ये ज़्यादातर वैक्यूम क्लीनर के साथ होता है जो बैटरी पर काम करता है। वे कुछ ही मिनटों के भीतर बैटरी के खत्म होने का डर भी पेश कर सकते हैं। अगली चीज जो हमें पसंद आई वह यह है कि एडजस्टेबल है। इसे बहुत आसानी से हैंड वैक्यूम में बदला जा सकता है, तो आप मुश्किल स्थानों को आसानी से साफ कर सकते हैं। ये एक हैंडहेल्ड वैक्यूम में परिवर्तित हो जाता है। इसका मतलब ये है कि ये अन्य सतहों को साफ करने में भी सक्षम होगा जो फर्श या कालीन से अलग है। इन सब के साथ ये हल्का भी है और 3.5 किलोग्राम से कम है, इसलिए ये आसानी से पोर्टेबल है। ये बैकलेस भी है और एक रिमूवेबल कप के साथ आता है। ये स्विवल स्टीयरिंग प्रदान करता है, एक दोहरे भंडारण विकल्प और एक स्पर्श फिंगरप्रिंट नियंत्रण के साथ ये आता है। ये 550 वॉट पर काम करता है। सक्शन क्षमता 80 वाट है और उन्होंने एक लंबी रस्सी का वादा किया है जो एक आवश्यकता है, क्योंकि अधिकांश वैक्यूम क्लीनर कॉर्ड की लंबाई तक कैदी बन जाता है और फिर स्विच से दूर स्थानों को साफ करने में सक्षम नहीं होते हैं। कॉर्ड की लंबाई 30 फीट या 9.5 मीटर है। निर्माता 2 साल की वारंटी भी प्रदान करता है। इसके साथ आने वाले पूरक सामान है वे एक गतिशील कुंडा स्टीयरिंग, एक 12.5 सेंटीमीटर सर्विस उपकरण, एक धूल ब्रश और एक दीवार माउंट शामिल है। फिल्टर को मासिक प्रतिस्थापन की आवश्यकता है और प्लग सॉकेट को भारतीय स्विच के लिए डिजाइन किया गया है। इस उत्पाद की कीमत जानने के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन में देखें।